रामू अपना पुराना ट्रैक्टर छोड़ हाईटेक ट्रैक्टर ले आया। पुराना ट्रैक्टर बेचारा अनदेखा हो गया। रामू ने पूरे गांव को गर्व से अपने हाईटेक ट्रैक्टर से मिलवाया। शुरू में काम आसान लग रहा था। रामू मस्ती में काम करता था, पर धीरे धीरे हाईटेक ट्रैक्टर ने रामू की सुनी बंद कर दी। जो उसके मन में आता ट्रैक्टर वो ही करता। हर तरफ तबाही। पुराना ट्रैक्टर खुश था और सोच रहा था, अब समझ आया इनको। आखिर रामू ने हाईटेक ट्रैक्टर छोड़ अपने पुराने ट्रैक्टर को फिर से अपना लिया। अब फिर से वही खुशी, दोनों साथ खेत में, रामू और पुराना ट्रैक्टर।